Help me for 100K subscriber. Help me for 100K subscriber. नमस्कार दोस्तों, आप सभी स्वागत है टेलीविजन चैनल में। दोस्तों यहाँ पर मेरे सामने है कैनन का LBP2900 मॉडल का प्रिंटर। इस प्रिंटर में यहाँ पर ऑन करते ही यहाँ पर थोड़ा आवाज़ दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर इस तरह का साउंड दे रहा है। ये देखिए इस तरह का साउंड दे रहा है और यहाँ पर हमारा प्रिंट रेडी का सिग्नल दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कंप्यूटर में यहाँ पर कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर क्या दिखाता है, यहाँ पर एक बार मैं देखता हूँ। यहाँ पर एक कमांड भी देता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर एक पेपर भी यहाँ पर डाल देता हूँ और यहाँ पर इस तरह का साउंड भी दे रहा है। और यहाँ पर एक कमांड देता हूँ, कमांड प्रिंट कमांड देने के बाद यहाँ पर किस तरह का यहाँ पर रिजल्ट यहाँ पर निकलता है और यहाँ पर क्या दिखाता है, ठीक है, हम देखेंगे। तो यहाँ पर एक कमांड मैंने दे दिया। तो यहाँ पर कमांड देने से यहाँ पर क्या निकला, ये देखिए कमांड दे दिया। फिर से यहाँ पर इस तरह का एरर नहीं होगा, तो इस तरह से यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम दिखा दिया, ठीक है। यहाँ पर इस तरह का प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर हमारा यहाँ पर क्यों इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है और क्यों ये वाला साउंड यहाँ पर दे रहा है, तो हम फटाफट इसको खोलते हैं और यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर जितने भी स्क्रू है सब कुछ हम खोलेंगे और यहाँ पर सभी को हम निकालेंगे फटाफट, ठीक है। तो यहाँ पर रहा हमारा स्क्रू रहेगा यहाँ पर। यहाँ देखिए, देखो मैं यहाँ पर ओपन कर दिया और यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ पर देखता हूँ इसका गियर को, ठीक है। गियर देखने के बाद यहाँ पर हमारा गियर का जो सेक्शन होता है इधर होता है। तो हम यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर क्या होता है, क्या है यहाँ पर, किस तरह का है और क्यों यहाँ पर इस तरह से साउंड दे रहा है, कहाँ से दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर लगता है मुझे गियर में प्रॉब्लम है। यहाँ पर हम देखेंगे क्या दिखाई देता है, ठीक है। ये हमारा गियर का सेक्शन, ठीक है। यहाँ पर हम ओपन करेंगे तो क्या दिखाई देता है। तो यहाँ से हमारा प्रॉब्लम फाइनल हो जाएगा। ये देखिए इस तरह से एक गियर का हम सेट निकाल दिया। यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम जो है वो पता चल चुका है। यहाँ पर देखिए दोस्तों,
ये देखिए ये इस तरह से निकलना चाहिए था, लेकिन ये देखिए यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्रॉब्लम, यहाँ पर हमारा फाइनल जो ये देखिए ये हमारा मोटर है, ये मेन मोटर है, मेन मोटर का जो गियर है यहाँ पर ये कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो हम इस कंडीशन में क्या करेंगे, तो इस कंडीशन में हम इस मोटर को ही चेंज करना होगा, क्योंकि ये निकलता नहीं है। तो निकाल सकते हो, तो इसको भी चेंज कर सकते हो, वन इसी गियर की वजह से भी इस तरह से यहाँ पर प्रॉब्लम आ रहा है, मुझे लग रहा है। तो यहाँ पर अभी ये गियर पूरा खत्म हो चुका है, ठीक है। तो से इसको ओपन करने के लिए यहाँ पर इस साइड वाले फ्रंट वाले ओपन करते हैं। ये देखिए कैसे निकाल दिया, और ये वाला हिस्से हमको निकालना होगा। हम फटाफट से क्या करते हैं, यहाँ पर रखते हैं, इसको है इसको निकालते हैं। यहाँ पर इस तरह से देखिए इस हिस्से को निकाल दिए, और हमको क्या करना है, फटाफट यहाँ पे हमको हमारा मोटर है, मोटर को निकालना है, ठीक है। तो मोटर को निकालने के लिए यहाँ पर ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, सिर्फ यहाँ पर एक स्क्रू होता है और इधर अंदर से एक स्क्रू होता है, ठीक है। यहाँ पर दिखा देना होता है, देखिए। तो यहाँ पर 2 स्क्रू ओपन करने के बाद हमारा मोटर निकल जाएगा। यहाँ पर देखिए ये रहा हमारा मोटर, और इसका जो गियर है देखिए यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है। तो हम अब यहाँ पर क्या करेंगे, इसको चेंज करेंगे, ठीक है। इसको लाएंगे और चेंज करेंगे, इसको चेंज करने के बाद आपको यहाँ पर क्या होता है हम देखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो मोटर है हमारा, ये इसमें जो इसका जो गियर है यहाँ पर सब यहाँ पर डैमेज हो चुका है, ये नहीं एक भी गियर नहीं है, पूरी तरह से यहाँ पर खत्म हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर यूज करेंगे मोटर, ये न्यू मोटर लाए हम, ये देखिए यहाँ पर इसका गियर देखिए इतना सुंदर, इतना बढ़िया है, और इसका देखिए, ठीक है, यहाँ पर क्या डिफरेंस दिख रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर जो मोटर का प्रॉब्लम था हम यहाँ पर हम रिप्लेस कर रहे हैं, और उसके बाद यहाँ पर किस तरह का प्रॉब्लम दिखाई देता है हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको यहाँ पर लगाएंगे, देखिए ये रहा मोटर का जगह, और यहाँ पर हम इसको टाइट कर देंगे, ठीक है।
यहाँ पर मैंने इसका जो मोटर है मोटर काट दिया और ये वायर भी यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये सब कुछ करने के बाद हम यहाँ पर करेंगे फटाफट यहाँ पर हम ऐसे मार करेंगे और ऐसे मार करने के बाद यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा गियर साइड यहाँ पर दूसरा है, हम इस साइड में हम तो यहाँ पर फटाफट में इसको पैक कर दिया और इतना होने के बाद यहाँ पर हम टेस्ट करेंगे, ठीक है। ऊपर वाला कवर को लगाता हूँ और टेस्ट यहाँ पर कवर टेस्ट करता हूँ क्या होता है। देखिए तो यहाँ पर टेस्ट करने के लिए मैं only यहाँ पर एक कवर को लगाता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हम यहाँ पर डालेंगे जो भी होता है हम बाद में डालेंगे, ठीक है।
ये देखिए यहाँ पर फटाफट मैंने यहाँ पर पैकिंग कर दिया और ये देखिए यहाँ पर मैंने गेट सेट कर दिया। तो यहाँ पर देखिए इस तरह का साउंड दे रहा है। यहाँ पर जो हमारा प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुकी है, ठीक है। तो यहाँ पर यहाँ पर प्रिंट करने के बाद यहाँ पर किस तरह का आता है हम देखेंगे और क्या अब रिजल्ट देता है। यहाँ पर जो हमारा प्रॉब्लम था इस प्रिंटर को हमने सॉल्व कर दिया, ठीक है। तो इतनी है, ठीक है। यहाँ पर हम रेगुलर यहाँ पर ये देखिए अच्छी तरह से यहाँ पर क्यों प्रिंट कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पर प्रिंट क्वालिटी देखिए तो बहुत अच्छा प्रिंट क्वालिटी है। तो यहाँ पर जो प्रॉब्लम था यहाँ पर जो साउंड दे रहा था तो इसी यहाँ पर मोटर के गियर के वजह से यहाँ पर इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है, आ रहा था। तो दोस्तों यहाँ पर आज के दिन में इतने ही। यहाँ पर जो हमारा प्रॉब्लम था मेन प्रॉब्लम था उसको सॉर्ट आउट कर दिया और सॉल्व कर दिए। और हम जितने भी प्रॉब्लम्स होता है और हम नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे। बाय बाय। Help me for 100K subscriber. Help me for 100K subscriber.